हेलो दोस्तों, अब हम जानेंगे मैक्सट्रापी सिरप के बारे में। मैक्सट्रापी सिरप को आमतौर पर बच्चों को नाक बहना, खांसी, छींकना, आंखों से पानी आना, गले में छाले, शरीर में दर्द और बुखार जैसे लक्षणों के इलाज के लिए दिया जाता है। ये लक्षण आमतौर पर सर्दी, जुकाम, है बुखार, एलर्जिक राइनाइटिस और अन्य श्वसन मार्ग की स्थितियों से जुड़े होते हैं। बच्चों को एलर्जिक रिएक्शन छींकने में काफ़ी लाभदायी है, साथ ही हल्का बुखार के साथ आने वाले सर्दी में प्रयोग किया जाता है। छोटे बच्चों को अपने डॉक्टर के बताए अनुसार पिलाना अनिवार्य है। धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि और भी दवाइयों के बारे में जानकारी मिलती रहे।